Hello students, welcome to my class and today I start our English grammar class. So students, please open your book. Open your grammar book. Oh, today we're gonna discuss about the abstract noun and chapter 3 possessive noun, okay? So here is your grammar book, know your grammar 4, okay? So first of all, abstract noun, page number 17, open page number 17 and see our lesson, abstract noun. The name of a quality, of an action, a state of emotion or a condition is called the abstract noun. So abstract noun, किसको बोल रहे हैं हम? एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो हम फील कर सकते हैं, फील और थिंक ऑफ इट. ओके, मोस्ट एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स आर अनकाउंटेबल एंड सिंगुलर. ओके, मैक्सिमम जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं वो अनकाउंटेबल होते हैं और सिंगुलर होते हैं, जिसको काउंट नहीं कर सकते हैं हम. फॉर एग्जाम्पल, आई एम टेलिंग द ट्रूथ. सो ट्रूथ, ट्रूथ इज अ एब्स्ट्रैक्ट नाउन. सो ट्रूथ वॉट? इट इज़ अ क्वालिटी ऑफ एक्शन. ओके, नेक्स्ट, आई कैन सी फियर इन द चाइल्ड. सो फियर, वॉट इज फियर? फियर इज अ स्टेट ऑफ इमोशन. स्लेवरी डज नॉट एग्जिस्ट एनी मोर. वॉट इज स्लेवरी? स्लेवरी इज अ कंडीशन. ओके, स्लेवरी इज अ कंडीशन. एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स कैन बी फॉर्म्ड फ्रॉम कॉमन नाउन्स, एडजेक्टिव्स एंड वर्ब्स. सो हियर द कॉमन नाउन, एडजेक्टिव एंड वर्ब. ओके, सो कॉमन नाउन चाइल्ड. चाइल्ड का एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होगा? चाइल्डहुड. स्लेव, स्लेवरी. यंग, यूथ. किंग, किंगशिप. फ्रेंड, फ्रेंडशिप. मदर, मदरहुड. लीडर, लीडरशिप. एडजेक्टिव, पुअर, पॉवर्टी. स्ट्रांग, स्ट्रेंथ. हैप्पी, हैप्पीनेस. ब्यूटिफुल, ब्यूटी. एंग्री, एंगर. डिफरेंट, डिफरेंस. वाइज, वाइजडम. वर्ब, ग्रो, ग्रोथ. Invent, invention. Obey, obedience. Appear, appearance. Judge, judgment. Invite, invitation. Please, pleasure. Next is exercise. Here you can see exercise. So, dispel the darkness with the light of knowledge. Okay. So, which is the abstract noun? The abstract noun is darkness. Okay. Darkness. Abstract noun is darkness. Next is where there is a will, there is a way. Which is the abstract noun? Will. Courage can conquer all troubles. Which is the abstract noun? Courage. Prevention is better than cure. So which is the abstract noun? Prevention. Music is the food of love. Which is the abstract noun? Love. Because love is a feeling. Let us honor the brave. So which is the abstract noun? Brave. Patience is a stepping stone to success. So which is the patience? Patience is a state of our mind. Okay. Hitler was hated for his cruelty. Cruelty. Cruel is a also state of mind. Okay. Okay students, you can see which are the abstract nouns. Take a screenshot. Okay. Next slide. Here the write down the abstract noun for the following words. So first of all, strong. Strength.
ओके स्ट्रेंथ फ्री फ्रीडम ऑनेस्ट ऑनेस्टी तो ये सारे बुक में है तुम लोगों के काइंड क्या होगा काइंडनेस ओके इन्वेंट इन्वेंशन ओके सो क्या क्या हो गया वन हो गया टू हो गया थ्री हो गया फोर हो गया फाइव हो गया सो क्या बाकी रह गया सिक्स बाकी रह गया सेवन बाकी रह गया एट बाकी रह गया नाइन टेन सो ये सारे तुम्हारे होमवर्क रहेंगे ओके ये सारे तुम्हारे होमवर्क रहेंगे नेक्स्ट इज नंबर सी चेंज द वर्ड्स गिवन इन द वर्ड बॉक्स इनटू एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स फिल इन द ब्लैंक्स ओके सो फर्स्ट तुम लोग देखो कि बॉक्स में क्या क्या है इनफॉर्म इमेजिन चैरिटेबल टॉलरेट ब्रॉड डिटरमाइंड यंग डिसाइड लॉन्ग रिस्पेक्टफुल happy dutiful pitiable okay so our teacher gave us kya hoga information information okay next is dash is virtue यहाँ पे क्या हुआ देखो चेंज करने के लिए बोला गया है यहाँ पे कि यहाँ पे जो भी है उसको चेंज करना है सो इन्फॉर्मेशन चैरिटेबल को चैरिटी एम एफ हुसैन इज पॉपुलर फॉर द determination in his paintings okay the children make a decision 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 next is do you know the length and breadth broad को अगर चेंज करे तो breadth होता है long को अगर चेंज करे तो length होता है okay people are energetic in their youth ओके इंडियर यूथ यहाँ पे चैरिटी आई होगा ओके हार डैश न्यू नो बाउंड्स हार इमेजिनेशन हर इमेजिनेशन इज नो बाउंड ओके नेक्स्ट इज शो डैश फॉर द नीडी
show pity for the needy. Okay, respect your elders. Gandhiji believed that we should show happiness. Next is Abraham Lincoln is an example of toleration. We have a duty. Okay. First of all, our teacher gave us information about the school examination. Charity is a virtue. M.F. Hussain is popular for the determination in his paintings. तुम लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ओके? टेक अ स्क्रीनशॉट. वीडियो को पॉज करो. वीडियो को पॉज करने के बाद स्क्रीनशॉट ले लो. और सभी जो भी मेरे क्लास देख रहे हैं, एक काम करो, अगर व्हाट्सएप में क्लास नहीं दिख रहा है तो मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लो, तो जब भी कोई वीडियो आएगा मेरे क्लास का तो तुम लोग देख पाओगे. ओके. सो द चिल्ड्रेन मेड अ डिसीशन टू गो ऑन अ पिकनिक. डू यू नो द लेंथ एंड द ब्रेथ ऑफ हिमालयन रेंज. पीपल आर एनर्जेटिक इन देयर यूथ. हर इमेजिनेशन न्यू नो बाउंड्स. शो पिटी फॉर द नीडी. Respect your elders. Gandhiji believed that we should show happiness. Abraham Lincoln is an example of toleration. We have a duty to look after each other. Okay, to look after each other. Okay, चलो next slide पे जाते हैं. Here is our next slide. Possessive noun. So what is a possessive noun? A noun that shows belonging or ownership is called a possessive noun. This is mostly used with an apostrophe s. Okay, apostrophe के बाद s होता है, मतलब specific. किसी का चीज़ अगर specific किसी को बोला जाए कि हाँ उसी का ही चीज़ है, okay, then we call that the possessive noun. So this is used according to the number of the noun, whether it is singular or plural. दोनों ही हो सकते हैं, singular भी हो सकता है, plural भी हो सकता है. For example, the toy of the boy was missing. तो अगर हम उसको ही boy का toy है तो उसको अगर हम short में कर दें तो क्या होगा, the boy's toy. Okay, boy के बाद apostrophe s, toy was missing. This is the boat of the sailor. This is a sailor's apostrophe s boat. These are the clothes of Maya. These are Maya's clothes. So all the highlighted nouns are singular possessive nouns. Okay, these are the singular possessive noun. You can see these are the possessive noun. Okay. With plural number that do not end with s, we use apostrophe, then add s. Okay. For example, this is a room of the men. This is the men's room. There are many toys for children in this shop. There are many children's toys in the shop. In this shop, these kit bags belong to women. These are women's kit bags. Okay. So with plural nouns end with s, we use apostrophe after s. Okay. पहले क्या था, पहले हम apostrophe देते हैं उसके बाद s add करते हैं plural नाउन के बाद. अभी प्लूरल नाउन भी होगा पर एंड विथ एस, पर आफ्टर एस वी यूज एपोस्ट्रॉफी. फॉर एग्जाम्पल, द बार्क्स ऑफ ट्रीज आर वेरी थिक. द ट्रीज बार्क्स आर वेरी थिक. दिज आर द ग्रेड्स ऑफ द स्टूडेंट्स हैव बीन वेरी पुअर.
This year the students' grades have been very poor. Today is the birthday of my two close friends and today is my two close friends birthday. So यहाँ पे देखो apostrophe s के बाद हो रहा है ना, apostrophe s के बाद हो रहा है. You can see apostrophe s के बाद हो रहा है. Rewrite the following sentence using possessive nouns. The toy that Vicky owns. Okay. The school where Sarah studies. तो यहाँ पे ये होगा द टॉय दैट विकी ओन्स ना. सो दैट विकीज owns toy. Okay, that Vicky's यहाँ पे apostrophe होगा, apostrophe s. That Vicky's owns toy. Next is the school where Sarah studies. So that is Sarah's, sorry, that is Sarah's school. The parents of Danny. Danny's parents. Okay, Danny's parents. The club where the men go. क्या होगा? Men's club. The class teacher of the boys. Boys class teacher. Okay. अच्छा, next is put an apostrophe at the correct place. अच्छा, ये जो भी exercise है वो आपको copy में लिखना है. Okay. जो भी एक्सरसाइज है आपको इंग्लिश ग्रामर कॉपी में आपको लिखना है. द बर्ड्स नेस्ट, पुट एन एपोस्ट्रॉफी एट द करेक्ट प्लेस. द बर्ड्स नेस्ट इज मेड ऑफ स्ट्रॉ. कहाँ पे एपोस्ट्रॉफी होगा? बर्ड्स के ऊपर होगा, बर्ड के बाद और एस के पहले. ओके, मैं सिर्फ पॉइंट करके दिखा सकती हूँ और कुछ नहीं. I have a week's holiday. Okay, यहाँ पे होगा. The dog's kennels. Okay, dogs. यहाँ पे होगा. Dog के बाद इसके पहले. The children's room needs to be clean. Children's. Okay. Children's room यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे हो सकता. The woman's shoes. Okay. अच्छा, यहाँ पे नहीं होगा.
यहाँ पे होगा एस के बाद, एस के बाद, ओके यहाँ पे भी एस के बाद होगा। द चिल्ड्रंस रूम नीड्स टू बी क्लीन, द वुमेन्स शूज आर बींग रिपेयर, ओके। चेंज इट्स सिंगुलर पजेसिव नाउन ऑफ ऑन टू इट्स प्लूरल फॉर्म, रीराइट द सेंटेंसेस, ओके। शी ड्रॉप द बेबीज टॉयज, अगर इसको ही हम सिंगुलर पजेसिव नाउन से हमको सिंगुलर प्लूरल फॉर्म में करना है ऑफ इट्स प्लूरल फॉर्म, सो यहाँ पे ये लिखना है शी ड्रॉप्ड द बेबीज टॉयज, ओके। शी पेंटेड माई डॉग्स हाउस, शी पेंटेड माई, हियर वी कैन यूज द डॉग्स पजेसिव, डॉग्स हाउस, ओके। आई वॉश द कार्स विंडोज, सो आई ओके। आई वॉश द कार्स, यहाँ पे देखें एपोस्ट्रॉफी मैंने दिया है एस के बाद, यहाँ पर भी डॉग्स के दिया है इसके बाद, पर यहाँ पे बेबीज का प्लूरल फॉर्म होगा द कैट्स फूड, सो हियर आल्सो द कैट्स फूड वॉज रेडी ऑन टाइम, द बर्ड्स केज वॉज ओपन so first of all she dropped the baby's toys or she dropped the baby's toys you can see she painted my dog's house iske baad apostrophe use hoga yahan pe i washed the car's windows so car iske baad apostrophe hoga the cat's food was ready ready on time द बर्ड्स केज वॉज ओपन, ओके। तो तुम लोग वीडियो पॉज करके स्क्रीन शॉट ले लो, उसके बाद लिख लो, ओके। हैंड राइटिंग थोड़ी सी खराब है पर समझ जाओगे। सो आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स, सो टेक केयर एंड गुड बाय एंड कीप लर्निंग। और ये सब आपको कॉपी में लिखना है, और आज जो भी हुआ मतलब डायरी में लिखोगे, क्या क्या हुआ है आज डायरी में लिखोगे,
एब्स्ट्रैक्ट नाउन ये वाला आपको डायरी में लिखना है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन एंड चैप्टर 3 पॉजेसिव नाउन्स पेज नंबर 17 18 19 20 21 एंड 22। और ये जो है आपको कॉपी में करना है, जो कुछ भी एक्सरसाइज हुआ है, जो कुछ भी एक्सरसाइज हुआ है, मैं जो कुछ भी होमवर्क भी दी हूँ, मैं जो कुछ भी यहाँ पर भी मैं लिखाई हूँ, तो वो एक्सरसाइज आपको इंग्लिश ग्रामर कॉपी में आपको लिखना है। ओके, इंग्लिश ग्रामर कॉपी में आप लिखोगे और डायरी में जो जो हुआ है आज वो लिखोगे। सो आज के लिए इतना ही। सो टेक केयर एंड गुड बाय स्टूडेंट्स।